الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واركعوا مع الراكعين صدق الله العظيم من كلمة الساد قرين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پارہ پہلا الف لام میم سورہ دوسری البقرہ اس کے آیت نمبر 42. اللہ عز و جل کا ارشاد گرامی جو آپ پیچھے سن چکے ہیں، واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین، نماز اور زکوٰۃ کے بارے میں کچھ میں نے باتیں عرض کی. یہاں وارکعوا مع الراکعین، اس آیت پاک میں تین احکام دیے گئے. پہلے نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا، پھر زکوٰۃ ادا کرنے کا، تیسرا حکم یہ ہے ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. کیا مطلب ہے اس کا؟ جتنی میں نے اللہ کے کرم سے جتنے اللہ نے تفسیریں پڑھنے کا کی سعادت نصیب فرمائی، سب جگہ یہ لکھا ہے، سب جگہ اکثر میں، کہ یہاں پر رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یہ فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ بنی اسرائیل کی جو نماز تھی، یہودیوں کی جو نماز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے پڑھا کرتے تھے، وہ اس نماز میں قیام اور سجدہ تھا، رکوع نہیں تھا، سیدھا سجدہ کیا کرتے تھے، اکثر تفاسیر میں یہ لکھا ہے. تو یہاں پر حکم فرمایا ورکعوا مع الراکعین، تو جیسے بتایا جا رہا ہے کہ پہلے جو فرمایا واقیم الصلاح، یہ تفسیر نہیں ہے، بڑا پیارا فرمایا کہ واقیم الصلاح جو فرمایا، نماز قائم کرو، پھر میں نے وہاں بھی بتایا کون سی نماز، وہ نماز جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں، وہ نماز پڑھو، ایسی نماز. پھر اس کی تفسیر آگے بتائی جا رہی ہے، کیسی نماز؟ وہ نماز جس میں رکوع بھی ہے، صرف سجدہ نہیں رکوع بھی ہے. تو رکوع والوں کی نماز پڑھو، رکوع جیسی نماز، رکوع والے جیسی نماز پڑھتے ہیں، یعنی مسلمان جیسی نماز پڑھتے ہیں ویسی نماز پڑھو، ان کے ساتھ نماز پڑھو. تم جو پہلے پڑھا کرتے تھے وہ منسوخ ہو گیا، وہ حکم، وہ طریقہ، اب ایسے نماز ہوگی، ایسے پڑھو. رکوع کا مطلب ہوتا ہے لغوی معنی، ڈکشنری میں اس کا معنی ہوتا ہے جھکنا، پست ہونا، یعنی جھکنے کو بھی رکوع کہتے ہیں، دبنے کو، پست ہونے کو، یہ رکوع کا لغوی معنی ہے. تو یہ بھی کہا گیا کہ بھائی یہاں پر لغوی معنی لیے گئے، کہ جس طریقے سے اور مسلمانوں نے اللہ عز و جل کے آگے، حکم کے آگے اپنے سروں کو جھکا لیا ہے، اپنے خواہشات کو مار دیا ہے، اللہ کی عبادت اور اللہ کے احکامات کی پابندی، اللہ کے احکامات، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع، ان سب چیزوں میں جیسے اپنے آپ کو، اپنے نفس کو پست کر لیا ہے، اس طریقے سے تم بھی ہو جاؤ ان مسلمانوں کے ساتھ، ان جھکنے والوں کے ساتھ تم بھی اللہ کی بارگاہ میں جھکنا شروع کرو. اکڑ کر مت رہو، حسد میں مت جلو، ان کے ساتھ آ جاؤ، رکوع والے بن جاؤ، رکوع والوں کے ساتھ رکوع کرو، ایک معنی یہ بھی آ گیا. اور پھر وہاں پر یہ ایک خاص طور پر، اس کو تو تمام تفاسیر میں لکھا ہے، تمام تفاسیر میں سب نے یہی کہا کہ یہاں پر ایک معنی یہ ہے کہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھو، جماعت کے ساتھ، جماعت کی اہمیت یہاں پر بیان کی گئی، اور اس کو لے کر بہت کچھ لکھا گیا ہے. تفسیر قرطبی میں بھی کم سے کم 30 سے زیادہ مسائل آپ نے اس آیت کے اس حصے سے بیان فرمائے ہیں، کئی صفحات تک آپ نے اس کی تفسیر، اس کے مسائل بیان فرمائے، اور بھی تفاسیر میں سب نے اس پر کافی کچھ لکھا ہے، اور خاص طور پر یہی کہا کہ یہاں پر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا
हुक्म दिया जा रहा है। तो जमात के साथ नमाज पढ़ने का हुक्म जो है, ये क्यों इतनी ताकीद क्यों फरमाई गई? तमाम मुफस्सिरीन ने ये लिखा है कि यहाँ पर कुछ उलमाए किराम का ये इस्तेदलाल है, उन्होंने इस आयत के इस हिस्से से ये दलील पकड़ी है कि जमात के साथ नमाज पढ़ना फ़र्ज है, यानी फ़र्ज फरमाए, कि यहाँ से साबित होता है नमाज फ़र्ज है, जमात फ़र्ज है। नमाज तो फ़र्ज तो है ही, जमात फ़र्ज है। पर इस पर बहुत से उलमा ने और भी दूसरे जो उलमाए किराम थे उन्होंने इस पर दलाइल पेश किए और फरमाया कि ये जमात जो है फ़र्ज नहीं, यहाँ पर जमात से मुराद जो है सुन्नत मौकदा करीब ब वाजिब है, वाजिब तक गए हैं, फ़र्ज पर अक्सर उलमा ने मना फरमाया कि इस आयत से फ़र्ज होना साबित नहीं। वो मैं इंशाल्लाह तफसील से आगे कुछ बातें जिक्र करूँगा। अब जमात की इतनी अहमियत क्यों है इस्लाम में, इसको एक मिसाल से समझ लीजिए कि आपको अभी आज के दौर में अगर किसी मिनिस्टर के पास जाना हो, पूरी लोग हों काफ़ी सारे एरिया के, कोई मसला पेश आ जाए, पानी नहीं आ रहा या सफाई नहीं हो रही या कुछ, कॉरपोरेटर के पास ही जाना है, सारे के सारे लोग उठकर उसके ऑफिस में पहुंच जाते हैं क्या? सब साथ में जाते हैं, लोग चुन लेते हैं, 50 हो गए, 15-20 हो गए, 100 भी हो गए, चले गए। अब वहाँ जाने के बाद सब एक साथ तो हंगामा नहीं मचा देता ना, सब नहीं बोलना शुरू कर देते यार मेरे घर में नहीं आ रहा मैं, सब अगर बोलेंगे तो उठा के बात भिगवा देगा कि क्या यहाँ शोर करने आए हो, अपनी बात करना है बात करो चलो, ये इतना हंगामा क्यों? तो उसका तरीका सबको पता है कि तरीका होता है कि आपस में मशवरा करके किसी एक को सेलेक्ट कर लेते हैं, चुन लेते हैं कि भाई आप हमारी तरफ से बात करना। अब वो आगे जाके सब साथ में पीछे होते हैं, वो आगे बात करता है, सबकी तरफ से वो अकेला बात करता है, अपना एक लीडर समझ लीजिए, अपना एक नुमाइंदा चुन लिया जाता है, वो जाकर सबकी बात करता है और सामने वाला भी उसकी अकेले की बातें सुन लेता है, सबकी तरफ से बात पहुंच गई तो जो हल होना हो तो हल हो भी जाता है। जैसा भी एक मिसाल दी है मैंने, किसी बड़े के पास जाकर कोई बात करनी हो तो ऐसा नहीं होता कि सबके सब एक साथ बोलना शुरू कर दें, नहीं, एक जाता है वो बात करता है बोलता है। तो उसी तरीके से जब अल्लाह अज़्ज़ वजल की बारगाह में जमात की सूरत में हाजिर होंगे, जमात के साथ हाजिर होंगे और अपना एक नुमाइंदा आगे कर देंगे तो वो और ज़्यादा मकबूल होने की और दलील है, एक तरीक़ा एक सलीक़ा है कि उस तरीके के साथ हाजिर हुए रब की बारगाह में और उनका नुमाइंदा आगे खड़ा होकर मारूज़ात पेश कर रहा है रब की बारगाह में, जिस तरीके से उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया उस तरीके से अर्ज मारूज़ कर रहा है और फिर बाद में दुआ हो रही है, सबकी तरफ से दुआ हो रही है। तो एक तरीका बताएगा कि जमात की इतनी अहमियत है और ये तरीका है हमेशा, जो तुम दुनिया में भी यही करते हो, मेरी बारगाह में आ रहे हो तो ऐसे आओ, जमात के साथ आओ। और आप देखिए जमात ये आज ये जो हमारा जो दौर चल रहा है, हम जिस दौर में हैं, देखिए क्या हो रहा है। फजर का हाल जो हुआ, फजर की अजान का जो हाल हुआ है, ये हमारी अपनी करनी से हुआ है और कुछ नहीं। एक वक्त था कि मस्जिदों में जगह नहीं रहती थी, अब हाल ये है कि मस्जिद में जगह ही जगह है, नमाज ही नहीं रहते। फजर में तो इल्ला माशा अल्लाह कहीं पर मस्जिद भरती हो, वरना एक सफ बन गई तो बन गई, दो बन गई तो बन गई, वरना मुसलमानों को सोना है, सो रहे हैं। ये देखा दूसरों ने, हमारे मुल्क में रहने वाली दूसरी कौमें भी हैं, उन्होंने भी देखा इस हाल की, यार ये तो खुद सोते पड़े रहते हैं 5 बजे 5:30 बजे, कभी और भी जल्दी इनकी मस्जिदों से लाउड स्पीकर पर अजानें हो रही हैं, ये तो सो रहे हैं, हमारी नींद खराब हो रही है। इनको जब नमाज नहीं पढ़ा तो काहे के लिए फिर ये लाउड स्पीकर पर अजान देते, उनको बहाना मिल गया। अभी पिटिशन पे पिटिशन
दाखिल होते गए और क्या क्या होते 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 आखिरकार एक नॉइस पॉल्यूशन की आड़ लेकर के हमारी मस्जिदों से फजर की अजानें बंद करा दी गई। 6 बजे से पहले लाउड स्पीकर पर अजान नहीं दे सकते। हुआ ये, वजह कौन था? हम खुद थे, जमात हमने छोड़ दी, जमात में शामिल होना छोड़ दिया, सामने आ गया। अगर यही हम लोग बराबर पांचों वक्त में फजर को मिलाकर फजर के साथ अगर बराबर पढ़ते रहते, मस्जिदों को भरते रहते, किसी की मजाल नहीं होती कि वो बोल सके कि भाई मस्जिद की अजान बंद करो, तुम्हारे लोग तो सो रहे हैं। हाँ, अफसोस है, ये हमारी अपनी कमी है भाई, किसी और को क्या बोलें, हम अपने आप को देखें, मैं भी देखूं, मैं भी अपने आप को देखूं कि मैंने क्या किया है। कसम खुदा कि मैंने वो ऐसी जगहों पर देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह का एहसान कि लोग जहां पर नमाजी बिल्कुल, यानी ऐसा हाल था कि मस्जिद वीरान जैसी, कुछ लोग आ जाए, बूढ़े आ गए तो आ गए, थोड़ी सी मेहनत वहां लोगों ने की और ये हाल हुआ कि फजर में वो लोगों ने बताया कि भाई जैसे जुमा में हम कभी देखते थे वैसा फजर में हमारे यहाँ हाल होने लगा अल्हम्दुलिल्लाह। कोशिश करनी पड़ती है, अब वो कोशिश करने वाले कहाँ, बहुत कम है। ये दावत इस्लामी ने सदाए मदीना का एक बड़ा प्यारा तरीका दिया था, बहुत इसका असर भी हुआ था, मस्जिदें भर गई थी। तो ये कोशिश करना बहुत ज़रूरी है। हम जमात आज हमने फजर को तर्क किया, फजर की अजान बंद कर दी गई, अल्लाह ना करे अगर हमने ऐसे ही मस्जिदों को खाली छोड़ दिया, घर में ही पढ़ते रहे, पढ़ने वाले इल्ला माशाल्लाह, पढ़ते कितना वो तो पता नहीं, नमाज कितने पढ़ते हैं, कुछ होते हैं सुस्ती से घर में ही पढ़ लेते हैं। तो अगर ऐसे ही हमने पाँचों वक्त में भी छोड़ दिया तो फिर वहाँ फजर के हाल को देखे उसके बाद फिर क्या हाल होगा वो आप सोच सकते हैं, क्या क्या बंद कराया जा सकता है। मस्जिदें खाली देखकर लोग वहां पर नजरें गाड़ते हैं, इतनी बड़ी जगह ये ऐसी पड़ी है, कोई यूज नहीं हो रहा है, मुसलमान आते भी कहाँ यार, पढ़ते भी कहाँ। फिर धीरे धीरे क्या आपको पता है क्या कुछ हो जाता है, कहीं मूर्ति रख दी जाती है, कहीं कुछ निकल आता है, कहीं कुछ, क्या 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 हो रहा है। अल्लाह की पनाह, अल्लाह पनाह में रखे। तो भाई कहने का मकसद ये है कि अगर आप पहुंचते रहोगे, मस्जिदों को भरते रहोगे, तो इंशाल्लाह शैतान की नज़रें नहीं पड़ेंगी। और वो भी अलग बात है कि करने वाले चूकेंगे भी नहीं, पर हम अपनी कोताही से हम आंख नहीं फेर सकते, हमें ये इकरार करना पड़ेगा कि हमने गलती की है, हमारी गलती है। तो ये देखिए कि वरकाउ मा राकिईन, जमात के साथ नमाज पढ़ना इसलिए भी ज़रूरी कि अगर तुमने जमात को तर्क कर दिया तो मस्जिदें हाथ से निकलती जाएंगी, नमाजें अजानें बंद होना शुरू हो जाएंगी। जमात के साथ पढ़ना नमाज बहुत ज़रूरी है और इसकी फजीलत भी बहुत है, बहुत फजीलत है। एक ही हदीस शरीफ हम फरमाए, मैं आगे तो इंशाल्लाह ये नहीं कि मैं इस पर ख़त्म कर रहा हूँ, आगे इस पर जमात के तालुक से और बातें होंगी। यहाँ पर एक हदीस पाक फरमा लें कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमात के साथ नमाज पढ़ना अकेले नमाज पढ़ने से 27 गुना ज़्यादा सवाब रखता है, 27 लेवल्स के ज़्यादा हैं, 27 गुना ज़्यादा सवाब रखता है जमात के साथ जो नमाज पढ़े और अकेले पढ़े। तो अकेले नमाज पढ़ने में जितना सवाब मिलेगा, जमात के साथ पढ़ने में उससे 27 गुना ज्यादा सवाब मिलेगा, सुभान अल्लाह। और अकेले पढ़े तो ये डाउट है, कबूल हो जाएगी नहीं होगी डाउट, हम अकेले पढ़ रहे हैं पता नहीं कबूल हो गई कि गलती हो गई हो कुछ ये, लेकिन अगर जमात के साथ पढ़ रहे हैं तो इतने लोग जो जमा हो रहे हैं 40-50-100 जो हो गए जमा, कोई तो अल्लाह का ऐसा नेक बंदा होगा ना कि जिसके सदके में अल्लाह हम सब की पूरी जमात की नमाज कबूल कर ले, हमारी अच्छी नहीं पर किसी अल्लाह वाले की तो अच्छी होगी, उसके सदके में सबकी कबूल हो जाएगी इंशाल्लाह। हमसे किरत में गलती करी, इमाम साहब किरत अच्छी सही करते हैं, सीखे हुए हैं, पर उनकी किरत सही, तो उनकी वजह से हमारी नमाज, हमारी गलती अल्लाह माफ कर दे और हमारी नमाज कबूल हो जाए। अकेले पढ़ने में ये नहीं कि नमाज अकेले भी नहीं पढ़ना चाहिए, निकल गई जमात वो तो एक दिल में तड़प होनी चाहिए यार मेरी जमात छूट गई, पर जितना हो सके जमात के साथ अदा करनी चाहिए, इसमें फायदा ही फायदा है।
दुनिया का भी मैंने बताया और आखिरत का भी बहुत ज़्यादा फायदा, नहीं पढ़ने पर फिर वही है। तो इंशाल्लाह उस पर कुछ बातें अगले ऑडियो में करेंगे। अल्लाह अज़्ज़ल मुझे, आपको, हम सबको, हमारे बच्चों को जमात के साथ मस्जिदों में नमाज अहले सुन्नत इमाम के पीछे पढ़ने की सहादत नसीब फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुने, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, खुद भी सवाब हासिल करें, मेरे लिए भी सवाब का जरिया बनाएँ। परवरदिगार हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।